इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप Xiaomi के MI Redmi मोबाइल चलाते हैं और आपके Redmi मोबाइल में अगर कम साउंड है तो आप साउंड को कैसे बढ़ा सकते हैं। अगर आप मैं जो सेटिंग बताऊंगा उस सेटिंग को फॉलो करते हैं तो आपका मोबाइल का साउंड भी बढ़ जाएगा एंड फुल HD एकदम स्टूडियो क्वालिटी जैसा साउंड बन जाएगा और आप स्टूडियो जैसे साउंड क्वालिटी का आनंद आपके मोबाइल से उठा सकते हैं। तो उसके लिए आपको सेटिंग ओपन करना है। आप नीचे स्क्रॉल कीजिए, नीचे आइए। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे साउंड विब्रेशन लिखा है, सो आपको साउंड विब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड विब्रेशन पे क्लिक करने के बाद गैस आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आपका यहाँ पे म्यूजिक गेम एंड मीडिया लिखा है, सो आपका ये म्यूजिक वाला साउंड का वॉल्यूम अगर आपका कम होगा तो आप इसे फुल कर दीजिए। तो चले मैं इसे म्यूजिक वाला साउंड को मैं फुल कर देता हूँ। उसके बाद गैस आप नीचे आइए। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग दिखाई दे रहा एंड उसके नीचे आपको एयरफोन लिखा दिखाई दे रहा, सो आपको एयरफोन पे क्लिक करना है। एयरफोन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं साउंड इफेक्ट लिखा है, सो आपको यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। सो उसके लिए हमें MI साउंड एंड इक्वलाइजर को इनेबल करना होगा। सो कैसे इनेबल तभी हो पाएंगे जब हम यहाँ पर एयरफोन लगाएंगे। तो गस आपके पास अगर टूटा फूटा एयरफोन होगा तो आप कोई भी एयरफोन लगा लीजिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अभी एयरफोन नहीं लगाया हूँ, एयरफोन लगाऊंगा तो ये इक्वलाइजर एंड MI साउंड इनेबल हो जाएगा। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं एयरफोन लगा चुका हूँ और ये MI साउंड जो है पूरी तरह से दिखने लगा। अब हम इसे इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम इनेबल करते हैं। इनेबल करने के बाद गैस आप यहाँ पर देख सकते हैं इक्वलाइजर भी जो है पूरी तरह से दिखने लगा है। तो आपको यहाँ पे इक्वलाइजर पे क्लिक करना है। इक्वलाइजर पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं साउंड जो है पूरी तरह से एक समान आधे डंडी मतलब आधा तक ही साउंड बड़ा है। सो आप चाहे तो इन्हें पूरी तरह से ऊपर उठा सकते हैं और आपके साउंड को आप आधा गुना 50% आप आपके साउंड को बढ़ा सकते हैं। सो अगर आप साउंड चेंज करना चाहते हैं, इफेक्ट देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए कस्टम के सामने और आप यहाँ पर देख सकते हैं गस यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट दिए गए हैं। आप इन इफेक्ट को क्लिक करके आप आपके मोबाइल के साउंड को सुन सकते हैं। यहाँ पे जितने भी इफेक्ट दिए गए सबकी साउंड आपको अलग अलग सुनाई देगा। मैं आपको पूरी तरह से पूरे इफेक्ट को क्लिक करके आपको साउंड सुना सकता था, बट गैस वीडियो की लंबाई काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा इसलिए मैं आपको नहीं सुना पाऊँगा। मैं ओनली एक सेटिंग करूँगा, उसके बाद आप यहाँ पे पहुँचने के बाद आपको जो साउंड अच्छा लगे उस इफेक्ट पे क्लिक करके आप सेव कर सकते हैं एंड आपके मोबाइल का साउंड चेंज करके आप साउंड को बढ़ा सकते हैं। तो चले चलते यहाँ से बैक और मैं आपको और एक दूसरा सेटिंग बताऊंगा। सो गाइस दूसरे सेटिंग के लिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है। आप स्क्रॉल कीजिए नीचे। स्क्रॉल करने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे एयरफोन दिए गए हैं। तो आप इन एयरफोन को क्लिक करके आप साउंड सुन सकते हैं मोबाइल के। ये एयरफोन को आप सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे काफ़ी सारे एयरफोन देखने को मिल जाएंगे। आप जितने एयरफोन को सिलेक्ट करके सुनेंगे उतने आपको अलग अलग साउंड सुनाई देगा। सो गाइस आपको यहाँ पर जो भी एयरफोन का साउंड अच्छा लगे उस एयरफोन को सिलेक्ट करके आप सेव कर सकते हैं। तो चले मैं यहाँ पे ये वाला सिलेक्ट किया हूँ एयरफोन। तो चले मैं यहाँ से चलता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और ऑल नोटिफिकेशन घंटे को प्रेस करना ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप मेरे वीडियो देख सके। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट